ओम श्री गणेशाय नमः। नमस्कार मित्रों, जय माता दी। माता रानी की कृपा से फिर से एक बार नए वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं। यह वीडियो बहुत ही खास और बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। आज आपको बताने वाले हैं सिंह राशि वाले लोगों के लिए आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है वीडियो, और आप सबको किस प्रकार से कौन से बड़े फायदे होंगे, कैसे आपको क्या करना है। आज के दिन आप सबको सारी बातें बताने वाले हैं। आप सुनकर बड़ी खुशी महसूस करेंगे। जानबूझकर आप ये गलती नहीं करिए। कैसे आपको क्या करना है वो सारी बातें आपको बताएंगे। बस आप इस वीडियो को पूरा देखिए, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन बटन प्रेस करें। व्यस्त दिनचर्या के बावजूद सेहत अच्छी रहेगी, लेकिन इसे हमेशा के लिए सच मानने की गलती ना करें। अपनी जिंदगी और सेहत का सम्मान करें। रुका हुआ धन मिलेगा और आर्थिक हालात में सुधार आएगा। यह वक्त इस बात को समझने का है कि गुस्सा छोटा पागलपन है और यह आपको भारी नुकसान की तरफ धकेल सकता है। आपका महबूब आज आपको बड़ी खूबसूरती से कुछ खास करके चौंका सकता है। आज आप अपने जीवनसाथी के साथ आज समय गुजारेंगे, लेकिन किसी पुरानी बात को फिर से सामने आने की वजह से आप दोनों के बीच कहासुनी होने की आशंका है। सुबह जीवनसाथी से आपको कुछ ऐसा मिल सकता है जिससे आपका सारा दिन खुशगुजार गुजरेगा। दोस्तों से गपशप करना एक अच्छा टाइम पास हो सकता है, परंतु लगातार फोन पर बात करने से सिरदर्द भी संभव है। मजबूती और निर्दयता का गुण आपकी मानसिक क्षमताओं में इजाफा करेगा। किसी भी तरह के हालात को काबू में रखने के लिए इस रफ्तार को बरकरार रखिए। आप ऐसा बना सकते हैं बशर्ते आप अपनी जमा पूंजी पारंपरिक तौर पर निवेश करें। अपने जीवन साथी के साथ बेहतर समझ जिंदगी में खुशी, सुकून और समृद्धि लाएगी। प्रेम के दृष्टिकोण से उत्तम दिन है। आज आप फुर्सत के क्षणों में कोई नया काम करने को सोचेंगे, लेकिन इस काम में अपना इतना उलझ सकते हैं कि अपना जरूरी काम भी छूट जाएंगे। ऐसा लगता है कि आज आप अपने जीवन साथी के साथ बहुत पैसा खर्च कर सकते हैं। बावजूद इसके आप इस वक्त का पूरा लुत्फ उठा पाएंगे। जब आपके पास ज़्यादा खाली समय हो तो नकारात्मक विचार आपको ज़्यादा परेशान करते हैं। अतः सकारात्मक पुस्तक पढ़े और कोई मनोरंजक फिल्म देखे या मित्रों के साथ समय व्यतीत करें। जो धुंध आपके चारों तरफ छाई हुई है और आपकी प्रकृति में बाधित कर रही है, उसे बाहर निकलने का समय है। आज किसी करीबी से आपका झगड़ा हो सकता है और बात कोर्ट कचहरी तक जा सकती है, जिसकी वजह से आपका अच्छा खासा धन खर्च हो सकता है। पारिवारिक सदस्य या जीवन साथी तनाव की वजह बन सकते हैं। सावधान रहें, क्योंकि प्यार में पड़ना आज के दिन आपके लिए दूसरी कठिनाइयाँ खड़ी कर सकता है। घर से बाहर निकलकर आज आप खुली हवाओं में टहलना पसंद करेंगे। आज आपका मन शांत होगा, जिसका फायदा आज पूरे दिन मिलेगा। किराए की दुकान खरीदारी को लेकर जीवन साथी से तकरार मुमकिन है। कोई फिल्म या नाटक देखकर आज आपका मन पहाड़ों की तरफ जाने का कर सकता है। भले ही आप उत्साह से लबरेज हो, फिर भी आज आप किसी ऐसे की कमी महसूस करेंगे जो आपके साथ नहीं है। व्यापार में आज अच्छा खासा मुनाफा होने की संभावना है। आज के दिन आप अपने बिजनेस को नई ऊंचाइयां दे सकते हैं। आम परिचितों से व्यक्तिगत बातों को बांटने से बचें। आज आपकी कोई बुरी आदत आपके प्रेमी को बुरी लग सकती है और वो आपसे नाराज हो सकते हैं। परिवार की जरूरतों को पूरा करते करते आप कई बार खुद को वक्त देना भूल जाते हैं, लेकिन आज आप सबसे दूर होकर अपने आप के लिए वक्त निकाल पाएंगे। जीवन साथी के साथ हंसते खिलखिलाते हर पल के मजे लेते हुए आप महसूस करेंगे कि आप किशोरावस्था में लौट गए हैं। सुबह की ताज़ी धूप आज आपको नई ऊर्जा प्रदान करेगी। जरूरत से ज़्यादा खाने से बचें और सेहतमंद रहने के लिए नियमित व्यायाम करें। इस राशि के कारोबारियों को आज अपने घर के उन सदस्यों से दूर रहना चाहिए जो पैसा मांगते हैं और फिर लौटाते नहीं है। ऐसे दोस्तों के साथ बाहर जाएं जो आपके हालात और जरूरतों को समझते हैं और आपके ईमानदारी और जिंदादिली प्यार में जादू करने की ताकत है। यात्राओं से व्यावसायिक संबंध में सुधार आएगा। आज आपको अपने ससुराल पक्ष से कोई बुरी खबर मिल सकती है, जिसके कारण आपका मन दुखी हो सकता है और आप काफ़ी समय सोच विचार में करने में गंवा सकते हैं। आपका जीवनसाथी आज आपके लिए कुछ खास करने वाला है। पेचीदा हालात में फंसने पर घबराए नहीं। जैसे खाने में थोड़ा सा तीखापन उसे और भी लजीज बना देता है, उसी तरह ऐसी परिस्थिति आपको खुशियों की सही कीमत बताती है। अपना मूड बदलने के लिए किसी सामाजिक आयोजन में शिरकत करें। चंद्र की स्थिति की वजह से आज आपका धन बेवजह की चीज़ों पर खर्च हो सकता है। अगर आपको धन संचय करने रखना है तो अपने जीवनसाथी या माता पिता से इस बारे में बात करें। बच्चों के स्कूल से जुड़ा कोई काम पूरा करने के लिए मदद के वक्त है। थोड़े बहुत टकराव के बावजूद भी आज आपका प्रेम जीवन अच्छा रहेगा और आप अपने संगी को खुश रखने में कामयाब होंगे। यह दिन उम्दा दिनों में से एक दिन है जब आप कार्यक्षेत्र में अब अच्छा महसूस करेंगे। आज आपके सहकर्मी आपके काम की तारीफ करेंगे और आपका बॉस भी आपके काम के खुश होगा। कारोबारी भी आज कारोबार में मुनाफा कमा सकते हैं। आज आप नए विचारों से परिपूर्ण रहेंगे और आप जिन कामों को करने के लिए चुनेंगे वे आपको उम्मीद से ज़्यादा फायदा देंगे। वैवाहिक जीवन में निष्ठा का ध्यान रखना भी आवश्यक है, लेकिन आज के दिन आप दोनों से ज़्यादा एक दूसरे को करीब जाना चाहेंगे। जल्द ही बीमारी से उभरने के लिए संभावना है। समय और धन की कदर आपको करनी चाहिए, नहीं तो आने वाले वक्त परेशानी भरा रह सकता है। सामाजिक गतिविधियां मजेदार रहेगी, लेकिन अपने रहस्य किसी के सामने उजागर ना करें। रोमांटिक मुलाकात आपकी खुशी में तड़के का काम करेगी। कारोबारी जितना हो उतने कारोबार से जुड़ी बातों को किसी से शेयर ना करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप बड़ी मुश्किल में पड़ सकते हैं। इस राशि के उम्रदार जातक आज के दिन अपने पुराने मित्रों से खाली समय में मिलने जा सकते हैं। आपके आसपास के लोग कुछ ऐसा कर सकते हैं जिसके चलते आपका जीवन साथी आपकी तरफ फिर से आकर्षित महसूस करेगा।
शारीरिक तौर पर तंदुरुस्त रहने के लिए धूम्रपान की आदत छोड़ दें। केवल एक दिन को नज़र में रखकर जीने की आदत काबू करें और ज़रूरत से ज़्यादा वक्त को पैसा मनोरंजन पर खर्च ना करें। जिन्हें आप चाहते हैं उनके साथ उपहार का लेन देन करते रहने के लिए अच्छा दिन है। रोमांस को झटका लगेगा और आपके कीमती तोहफे भी आज जादू चलाने में विफल रहेंगे। नौकरी पेशे से जुड़े लोगों को आज कार्यक्षेत्र में परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। आज आप ना चाहते हुए भी कोई गलती कर बैठेंगे जिसकी वजह से आपको अपनी सीनियर्स की डांट सहनी पड़ सकती है। कारोबारियों के लिए दिन समान रहने की उम्मीद है। जो लोग अब तक किसी काम में व्यस्त थे आज उन्हें अपने लिए समय मिल सकता है, लेकिन घर में किसी काम के आ जाने की वजह से फिर से व्यस्त हो सकते हैं। जीवन साथी की वजह से आपकी कोई योजना या कार्य गड़बड़ हो सकता है, लेकिन धैर्य बनाए रखें। आपका उदार स्वभाव आज आपके लिए कई खुशनुमा पल लेकर आएंगे। रुका हुआ धन मिलेगा, आर्थिक हालात में सुधार आएगा, जीवन साथी में बदलाव लाने में मदद करेगा। खुद को एक जिम्मेदारी और गर्मजोशी से भरा इंसान बनाएं जो जिंदगी की राह अपनी मेहनत और काम से बनता है। साथ ही इस राह में आने वाले गड्ढों और दिक्कतों को दिल छोटा ना करें। दिन को खास बनाने के लिए स्नेह और उदारता के छोटे छोटे तोहफे लोगों को दे। आज कार्यक्षेत्र में आपके किसी पुराने काम की तारीफ हो सकती है। आपके काम को देखते हुए आज आपकी तरक्की भी संभव है। कारोबारी आज अनुभवी लोगों से कारोबार को आगे बढ़ाने की सलाह ले सकते हैं। व्यवसाय की उलझनों से दूर होकर आज आप किसी मंदिर, गुरुद्वारे या किसी भी धार्मिक स्थल पर अपना खाली समय बिता सकते हैं। आपका जीवन साथी आज ऊर्जा और प्रेम से भरपूर है। किस्मत के भरोसे ना बैठे और अपनी सेहत सुधारने के लिए खुद मेहनत करें, क्योंकि हाथ पर हाथ रखने से कुछ नहीं होने वाला। अब वक्त आ गया कि आप अपना वजन काबू में करें और स्वस्थ रहने के लिए नियमित व्यायाम करें। जो लोग टेक्स्ट चोरी करते हैं आज वो बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं, इसलिए आपके यही सलाह दी जाती है कि टेक्स्ट चोरी ना करें। कोई ऐसा जिसके साथ आप रहते हैं आपके लापरवाह और अनिश्चित बर्ताव की वजह से वो चिढ़ सकता है। काम के दबाव के चलते मानसिक उथल पुथल और परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। दिन के उत्तरार्ध में ज़्यादा तनाव ना लें और आराम करें। कामकाज के मोर्चे पर आज का दिन काफ़ी अच्छा रहने वाला है। अनजान लोगों से बात करना ठीक है, लेकिन उनके विश्वसनीयता जाने बिना उनको अपने जीवन की बातें बताकर अपना वक्त ही जाया करेंगे और कुछ नहीं। ज़रूरत के वक्त आपका जीवन साथी आपके परिवार की अपेक्षा अपने परिवार को ज़्यादा तरजीह देता हुआ नजर आ सकता है। आज के दिन मौज मस्ती और आनंद से भरा रहेगा, क्योंकि आप ज़िंदगी को पूरी तरह जिएंगे। आपका धन आपके काम तभी आता है जब आपको फिजूलखर्ची करने से खुद को रोकते हैं। आज ये बात आपको अच्छी तरह से समझ में आ सकती है। शाम के समय दोस्तों के साथ घूमें फिरें, क्योंकि यह आपके लिए इस वक्त में बहुत ज़रूरी है। आपको अपनी रसिक कल्पनाओं पर अधिक गौर करने की ज़रूरत है, क्योंकि संभव है कि आज वो सच हो जाए। आप खुद को समय देना जानते हैं और आज तो आपको काफ़ी खाली समय मिलने की संभावना है। खाली समय में आज आप कोई खेल सकते हैं या जिम जा सकते हैं। आपको अपने जीवन साथी के साथ तनावपूर्ण संबंध रह सकता है। जहाँ तक संभव हो बात को बढ़ने ना दें। अपने पिता के साथ आज दोस्तों की तरह बात कर सकते हैं। आपकी बातों को सुनकर उनको खुशी होगा। किसी सज्जन पुरुष की दी हुई बातें आपको संतोष और ढांढस बांधेगी। आज आपको पैसे से जुड़ी कोई समस्या आ सकती है, जिसे सुलझाने के लिए आप अपने पिता या पिता तुल्य किसी आदमी से सलाह ले सकते हैं। अपना नजरिया दोस्तों और रिश्तेदारों पर थोपने की कोशिश ना करें, क्योंकि यह सिर्फ ना आपके लिए कुछ खास फायदेमंद साबित नहीं होगा, बल्कि ऐसा करना उनके नाराज भी कर सकता है। अपने प्रिय की नाराजगी के बावजूद अपना प्यार जाहिर करते रहें। जल्दबाजी में फैसले ना करें, ताकि ज़िंदगी में आगे पे आपको पछताना ना पड़े। ज़रूरत के वक्त आपका जीवन साथी आपके परिवार की अपेक्षा अपने परिवार को ज़्यादा तरजीह देता हुआ नजर आ सकता है। सेहत के लिहाज से दौड़ लगाना आपके लिए फायदेमंद रहेगा, क्योंकि यह मुफ्त भी है और अच्छी एक्सरसाइज भी। अगर आपकी योजना बाहर घूमने फिरने की है तो आपका वक्त हंसी खुशी और सुकून भरा रहेगा। ग्रह नक्षत्रों की चाल आपके लिए आज अच्छी नहीं है। आज के दिन आपको अपने धन को बहुत सुरक्षित रखना चाहिए, जिस पर आप यकीन करते हैं। मुमकिन है कि वो आपको पूरा सच ना बता रहा हो। आपकी दूसरों को राजी करने की क्षमता आने वाली मुश्किलों को हल करने में कारगर साबित होंगे। बीते दिनों की मीठी यादें आपको व्यस्त रखेगी। जल्दबाजी में फैसले ना करें, ताकि ज़िंदगी में आगे आपको पछताना ना पड़े। जीवन साथी की किसी बात को गंभीरता से ना लेने की स्थिति में विवाद हो सकता है।